सर हमारे पास में आए थे अपर बैक पेन, नेक पेन और बैक की स्टिफनेस को लेकर के। एक ये प्रोफेशन के अलावा क्रिकेट खेलते हैं काफ़ी ज़्यादा, उसकी वजह से स्टिफनेस वगैरह हो जाती है। 2-3 महीने पहले हमारे पास में आए थे और हमने इनका ट्रीटमेंट किया था। सर भी दुबई रहते हैं, हस्बैंड वाइफ हैं दोनों लोग। और अभी हम सर से जानना चाहते हैं, थोड़ा अपना बताइए। सबसे पहले तो मैं डॉक्टर पुनीत चौबे को थैंक यू बोलना चाहूँगा। एंड उससे भी बड़ी बात यह है, इस समय मैं बैठा हुआ डिवाइन टच क्लिनिक में। डिवाइन टच इससेल्फ मतलब यहाँ पे जस्टिफाई होता है। थैंक यू सर। बिकॉज आई एम अ क्रिकेटर, आई एम अ बैंकर, जहाँ पे सिटिंग का भी मेरा जॉब रहता है। इनफैक्ट मेरा फिजिकल फिटनेस अगर आप बोले तो वो भी रहती है। बट इवन दो मेरा जो बैक स्टिफनेस था वो काफ़ी टाइम से था, मोर देन ईयर 2 years मतलब ऐसे था। और 3 महीने पहले मैं डॉक्टर साहब के कांटेक्ट में आया एंड वी जस्ट टुक एन अपॉइंटमेंट। इनफैक्ट आपको एक इंसिडेंट भी बताना चाहूँगा। डॉक्टर साहब का जब मैं सर्च आउट कर रहा था गूगल पे एंड बेस्ड ऑन दोज रिव्यूज जो कि एग्जिस्टिंग थे वहाँ पे, मैंने डॉक्टर साहब को रात के 12 बजे कॉल किया। 1 बजे किया था। 1 बजे कॉल किया था, इनफैक्ट रात के 1 बजे। आप सरप्राइज हो गए कि डॉक्टर साहब ने रात में 1 बजे मेरा कॉल रिस्पॉन्ड किया। मतलब मुझे नहीं पता था कि वो गूगल का एरर है कि डॉक्टर साहब 24 आवर्स ही हमारे लिए अवेलेबल रहते हैं, एंड दैट टू विदाउट एनी मेडिसिन। ही इज अ रियल, आई नीड टू से रियल हीरो फॉर मी, जिन्होंने एक डिवाइन टच में मेरी सारी हीलिंग कर दी एंड विदाउट मेडिसिन। दैट इज द बिगेस्ट अचीवमेंट फॉर मी। मेरे लिए काफ़ी बड़ा अचीवमेंट है एंड आई एम हियर एंड आई एम फीलिंग वेरी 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 गुड एंड फीलिंग ऑसम, बिलीव मी, ऑसम। जो एक वर्ड है ऑसम, डिवाइन टच और डॉक्टर पुनीत चौबे के पास कभी भी कोई भी प्रॉब्लम है, इंक्लूडिंग आपका अगर आप सोचते हैं कि आपको मेडिसिन को फॉलो नहीं करना है, मेडिसिन से आप डरते भी हैं, इंजेक्शन से आप डरते हो, सिरिंज से आप डरते हो, तो प्लीज़ आप आए डॉक्टर पुनीत चौबे के पास आए, आप उनको कॉन्टैक्ट करें। एंड आई ट्रूली एडमायर हिज सर्विसेज एंड आई रियली रिस्पेक्टफुल। थैंक यू।